तालियों के गूंज में वो इस्तेमाल का कहा जाए इज द मैन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस 1000 सिटिंग्स ऑफ द अपाचे मार्शल. सो आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू जस्ट अगेन तालियों के गूंज में उनका इस्तेमाल किया जाए. अब जनाब अखिल आपके साथ से दरखास्त करता हूँ कि वो आए और स्टेज पे तशरीफ ले आए. जनाब अखिल आजमी साहब साबिर सदर शोभा उस्मानिया यूनिवर्सिटी और हमारे अखबार चिनासी के कई महाफिल को मुखातिब कर चुके हैं. जनाब अखबार चिनासी साहब मुखातिब कर चुके हैं. ये इन्हीं के बदौलत है कि आज हजार में लिस्ट मुस्तैद की जा रही है. जनाब जियाउद्दीन अलियर जनाब मैं जनाब ई इस्माइल साहब से गुजारिश करता हूँ जस्टिस ई इस्माइल साहब के आए तो अपने स्टेज पर आए. जस्टिस ई इस्माइल साहब अब मैं जनाब खाजा नासिरुद्दीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि आए और अपने स्टेज के लिए भी काफ़ी अखबार शनासी के माफी को मुखातिब कर चुके हैं. अब मैं जनरल इस्लाम मुजाहिद साहब से डॉक्टर इस्लाम मुजाहिद साहब से दरखास्त करता हूँ इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब से दरखास्त करता हूँ कि वो आए और स्टेज पर तशरीफ ले आए. मैं जनाब हमारे इफ्तिखार सेन साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि आए वो स्टेज पर तशरीफ लाए. इफ्तिखार सेन साहब आइए आइए. अब मैं जनाब आया सेन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आए स्टेज पर तशरीफ लाए. ये भी काफी लेक्चर को मुखातिब कर चुके हैं भगवान इकबाल सिनासी को. जनाब आयाज शेख साहब से गुजारिश करता हूँ कि जलसे की कार्रवाई को आगे बढ़ाएं. जनाब हसनुल परशोरी साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ही के नाम से करता हूँ आगाज़ बयां. अल्लाह ही के नाम से करता हूँ आगाज़ बयां. रहमान है जिसका लक़ब जो है बड़ा ही मेहरबान. अल्लाह ही के नाम से करता हूँ आगाज़ बयां. रहमान है जिसका लक़ब जो है बड़ा ही मेहरबान. ए मालिक हमदो सना ए मालिक हरदो सरा तू ही फ़कत माबूद है तू ही हमारा आसरा. बंदे हैं हम मोहताज है सीधा हमें रास्ता दिखा. वो रास्ता जिस पर चले हामिल तेरे इनाम के
انعام کے، اکرام کے، عاشق تیرے پیغام کے، اور ان سب سے تو ہم کو بچا جن پر غضب نازل ہوا، ان سب سے تو ہم کو بچا جن پر غضب نازل ہوا، مغضوب جو تیرے ہوئے، بھولے جو سچا راستہ. معزز خواتین حضرات، محفل اقبال شناسی کے اس ہزارویں حصے میں آپ سب کا استقبال ہے دل کی گہرائی سے. میں درخواست کر رہا ہوں حافظ و قاری تنویر احمد صاحب سے، حافظ و قاری تنویر احمد سے کہ وہ تشریف لائیں اور آخرت کلام پاک پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. حافظ و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء کیوں
جسے مانتی ہے اور جسے ہر لمحہ جس کا ہر لمحہ ہم شکر ادا کرتے ہیں. محفل اقبال شناسی مسجد عالیہ میں منعقد ہوتی ہے اور جس کے تعلق سے ہمارے صدر محترم علی جناب علامہ یزدانی صاحب ممتاز و معروف ایڈوکیٹ جو اس اقبال شناسی کی محافل کے کرتا دھرتا ہیں ان کے پاس 8 اکتوبر 1997 سے اب تک یعنی آج 9 اکتوبر 2019 تک ایک کم 1000 نشستیں محافل اقبال شناسی کی منعقد ہو چکی ہیں. آج کی یہ محفل یقیناً 1000ویں محفل ہے اور یزدانی صاحب بنا بولے نہیں رہ سکتے, انہوں نے کریکشن کچھ کیا, 1000ویں ہو چکی ہے, 1000ویں محفل کا انعقاد عمل میں آ چکا ہے جس کے انعقاد کی خوشی میں یقیناً آج کی یہ محفل منعقد ہوئی ہے جس کے لیے جناب غلام یزدانی اور ان کے تمام احباب قابل مبارکباد ہیں. حضرات محترم, علامہ اقبال کے شناسی
ان کے کلام سے واقفیت، ان کی فکر، ان کی سوچ اور ان کی سمجھ تک پہنچنے کا جو اقدام حیدرآباد اور حیدرآبادیوں نے اٹھایا، اس کو ساری دنیا میں اس کو سراہا گیا ہے. ساری دنیا میں جہاں جہاں بھی اقبال شناسی کے مراکز ہیں اور جہاں جہاں یہ کام ہو رہا ہے، ان سب نے اس محفل کے لیے ایک تمنائیں اپنی روانہ کی ہیں، جس کے لیے میں دل کی گہرائی سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. طلبہ و طالبات مودیسے دکن ہمارے درمیان ہیں. مودیسے دکن ہائی اسکول مسی گنج کے طلبہ و طالبات ترانہ ملی علامہ اقبال کا پیش کریں گے، ساتھ حاضر کریں گے. ان سے درخواست ہے کہ وہ تشریف لائیں اور یہ کلام پیش کریں. تعلیم گوم میں بچوں کے استقبال کے لیے تحفظ تھا علامہ اقبال کے تعلق سے،
اسے دور کرنے کے لیے ہماری کلین مجلس تعمیر ملت نے بہت بڑا کام کیا تھا، اور خاص طور پر استاد محترم پروفیسر سید سیدا حسینی نے اس کے لیے بہت بڑا کام کیا تھا، علامہ اقبال اور ان کے کارناموں کو عوام کے سامنے پیش کرنے کی اجازت حاصل کی. دیکھیے غلام رضوانی صاحب نے جس سنجیدگی کے ساتھ اس تعلق سے کام کیا وہ یقین قابل تعظیم ہے. ایک مرتبہ زوردار تالیاں غلام رضوانی صاحب کے لیے، جنہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ علامہ اقبال کے پیغام کو عام کیا اور محفل اقبال شناسی کے ذریعے اقبال کو عام لوگوں تک پہنچایا، جو یقیناً بہت بڑا کارنامہ ہے. میں اس شخصیت سے جو ان تمام اقبال شناسی محفل کا روح روان ہے، اسے درخواست کروں گا کہ وہ آپ سب سے مخاطب ہوں، آپ سب کا استقبال فرمائیں. درخواست ہے علی جناب غلام رضوانی صاحب ایڈوکیٹ سے کہ وہ آپ سے تشریف لائیں اور خود رہے تعلیم اس میں. شامل کرنا پڑا کہ کہیں وہ چھوٹ جائیں تو اس کے کچھ اور معنی نہ لیے جائیں. اس وجہ سے یہ کچھ تین چار صفحات پہ مستمل ہے اور میں شاید کھڑے رہ کر ان کو پڑھ کر آپ کو سنا نہیں سکتا، اس لیے آپ کی اجازت سے بیٹھا ہوا ہوں. حضرات، یہ ابھی آپ کو سنایا گیا کہ کس طریقے سے ستینوں میں اس کا آغاز ہوا. معزز مہمان خصوصی جناب پروفیسر تقی خان صاحب شہنشین پر تشریف فرما معزین اور حاضرین کرام، اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر اور حیدرآباد فرخندہ بنیاد کے بانی محمد خلی قطب شاہ کے اس تاریخی اور پیار و محبت کے شہر میں آپ معزز حضرات اور محترم خواتین کا تہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں. ہم سب یہاں اقبال شناسی کی 1000ویں نشست کی تکمیل کے مرحلے پر جمع ہوئے ہیں. میں یہ واضح کر دوں کہ شروع سے آخر تک اس عرصے میں یہ ہمیشہ چہارشنبے کے دن یہ منعقد کی گئی. اس کی بھی وجہ بتا دیتا ہوں میں، اگر ہم کوئی دوسرے دن رکھیں تو شادی ولی میں تقاریب یہ جو ہے چہارشنبے کے دن نہیں کیا کرتے، چوتھی یہ تمام چیزیں، تو اس لیے چہارشنبہ منتخب کیا گیا کہ لوگ جو ہے چہارشنبے کے مصروفیات نہیں رہنے کی وجہ سے شرکت کر سکیں. اور آپ یقین مانیے کہ وہ اتنا کامیاب رہا کہ آج جتنے محافل ہوئے ہیں 1000 سب چہارشنبے کے دن ہوئے ہیں، الا اس کے کہ کبھی بارش ہو جائے تو اس کا متبادل، یا پھر تہوار آ جائے یا کرفیو ہو جائے یہ بارش ہو جائے، تو بہرحال چہارشنبے کے دن ہی منعقد ہوئے ہیں اور اس کی یعنی ہماری اسکیم یہ کامیاب ہوئی. یہ پچھلا چہارشنبہ جو گیا ہے اس میں 1000ویں نشست منعقد ہو چکی ہے، جس پہ پروفیسر خواجہ ناصر الدین نے مخاطب کیا تھا. اس سلسلے کا یہ جشن ہے. مجھے یقین ہے کہ یہ تاریخ کی نشست ایک سنگین ثابت ہوگی. محافل اقبال شناسی حیدرآباد میں گزشتہ 22 سال سے علامہ اقبال کے کلام اور پیام کو عام کرنے میں سرگرم عمل ہے. محترم سامعین اکرام، ان محافل کے انعقاد کا مقصد یہ ہے کہ علامہ اقبال پر مختلف ماہرین نے مختلف ممالک میں جو کام انجام دیا ہے اس کا بھرپور جائزہ لیا جائے، اور اقبال شناسی کے سلسلے میں جو نئے نکات پیدا ہوئے ہیں ان پر تبادل خیال کے ذریعے عام کیا جائے. یہ خوش آئین بات ہے کہ پچھلے چند برسوں میں اقبال شناسی کے سلسلے میں بہت اہم اور مثبت تحقیقات کے علاوہ مطالعہ اقبال کے نئے زاویے ابھر کر سامنے آئے ہیں، جس کے باعث علامہ اقبال کی شخصیت اور ان کی شاعری کو صحیح پس منظر میں دیکھنے اور پرکھنے میں مدد ملی ہے. وہ کسی مخصوص علاقے یا فرقے کے شاعر نہیں تھے، سارے مشرق کا دل ان کی شاعری میں دھڑکتا ہے، بلکہ ان کی شاعری ساری انسانیت کا ایک اہم ورثہ ہے.
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा आज भी हमारे दिलों को गर्माता है और एक नई फिक्र और क़ुव्वत का पैगाम होता है। हमारी महबूब आजानी इंदिरा गांधी की हिदायत पर पंडित रविशंकर ने इस तराने की धुन बनाई थी। अब जब भी वो तराना रेडियो टीवी और आम जलसों में सुनाया जाता है तो हमारे खुलूब हुबुल वतनी और मुश्तरका तहजीब के जज्बात से सरशार हो जाते हैं। हैदराबाद के एक नौजवान एस्ट्रोनॉट, आपको पता है कि जो हमारा पहला खला में भेजा गया वो एस्ट्रोनॉट ग्रामर स्कूल का एक स्टूडेंट था और उसका नाम था राकेश शर्मा। तो हुआ ये कि जब इंडिया पर से गुजर रहा था तो इंदिरा गांधी से रब पैदा किया और इंदिरा गांधी उनसे मैसेज चाहिए तो इन्होंने पूछा कि हिंदुस्तान या भारत हमारा कैसा नज़र आ रहा है। तो उसने क्या कहा मालूम है आप? इकबाल का शेर कोट किया कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। आप अंदाज़ा लगाइए कि किस कदर माना खेस माहौल को उसने एक अल्लामा के मिसरे में तब्दील कर दिया। इकबाल की नज़में और अशार ऐसे हैं जो आज भी हमारे लिए बांगे दरा की हैसियत रखते हैं। इकबाल ने अपने कलाम में इंसान दोस्ती, आलमी भाईचारा और इत्तेहाद का पैगाम दिया है जिसकी तलखीन हमारे कौमी रहनुमा अरसे से करते आ रहे हैं। इकबाल गुरु नानक, राम, गौतम बुद्ध, भर्तृहरि आदि को खिराज अकीदत पेश करके न सिर्फ मजहबी रवादारी का प्रचार किया बल्कि आला इख्तदार को भी उजागर किया जो सेक्युलरिज्म से इबारत है। ज़रूरत इस बात की है कि इकबाल की फ़िक्र और फ़लसफ़ों को मज़ीद आम किया जाए। इस पयाम को मज़ीद तक़वियत दी जाए इसका ज़िक्र भी भेजाना होगा कि इन महाफिल की इब्तिदा इस माहौल में हुई जिसमें कि अल्लामा इकबाल के रहनुमायाना अशार के तस्करे न सिर्फ पंचायतों के ख़ास तौर पर सुनिए आप कि अल्लामा इकबाल का क्या मुकाम हमारे अवाम के पास है। तस्करे पंचायतों, ज़िला परिषद कमेटियों, असम्बलियों, कौंसलों, इंतखाबी जलसों और पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों और मसाजिद में मिंबर रसूलुल्लाह से वाज़ व बयानों में होते हैं, इसके तस्करे होते हैं। तमाम मोहतरम सामईन, मैं ये भी वाज़ कर देना चाहता हूँ कि लाहौर के बाद जिन शहरों से इकबाल की वाबस्तगी रही उनमें भोपाल और हैदराबाद खसूसी अहमियत के हामिल हैं। मुझे ये कहते हुए मसरत हो रही है कि भोपाल के अवाम और कायदीन बिलखसूस आजहानी अर्जन सिंह और इनके जानशीन मोतीलाल नेहरू और मोतीलाल बोहरा ने इस मकान के तहफ़ का इंतजाम किया जिसमें अल्लामा इकबाल क़याम भोपाल के दौरान मुक़ीम थे। इकबाल पार्क और इकबाल मैदान के अलावा मीनार इकबाल भी वहाँ तामीर हुआ जिस पर शाहीन का मुजस्मा नस्ब है। अल्लामा इकबाल की शायरी में शाहीन, ताकत, खुददारी और बुलंद परवाजी का अलामती इज़हार है। भोपाल यूनिवर्सिटी में एक इकबाल शेर क़ायम की गई है। ये ऐलान भी किया गया था कि इकबाल पर नुमाया तहकीकी काम करने वालों को हर साल 50,000 रुपये का इकबाल अवार्ड भी दिया जाएगा। ये अवार्ड उसी वक्त हिंदुस्तान में उर्दू का सबसे बड़ा उस वक्त अवार्ड था। ये बात भी किसी से ढकी छुपी नहीं है कि इकबाल के हैदराबाद से भी बड़े गहरे रवाबित रहे हैं। वो महाराजा किशन प्रसाद सल्तनत किशन प्रसाद को बड़ी इज्जत की निगाह से सल्तनत से आफिया के सदर आजम के गहरे दोस्तों में थे। महाराजा की दावत पर इकबाल ने दो मरतबा हैदराबाद का दौरा भी किया। इकबाल महाराजा किशन प्रसाद को बड़ी इज्जत की निगाह से देखते थे और गहरे शख्सी दोस्तों में थे। महाराजा की दावत पर इकबाल ने दो मरतबा हैदराबाद का दौरा किया। इकबाल महाराजा किशन प्रसाद को बड़ी इज्जत की निगाह से देखते थे और अपने खतूत में बड़ी इज्जत और एहतराम से इनको मुखातब किया है। महाराजा ने अपने खतूत में माय डियर इकबाल और आखिर में फ़कीर के लखब से मुखातिब किया और ख़ुद को भी फ़कीर लिखा। इस दौर के नामवर दखनी जबान के स्कॉलर डॉक्टर मोहियुद्दीन कादरी ज़ोर ने इकबाल और महाराजा किशन प्रसाद के खतूत को एकजा करके किताबी शक्ल में शाया किया था। ये खतूत
का अवली ये इस दौर के नाम ये खुतूब का अवली मजमुआ है, मगर ये किताब नायाब हो गई है, हैदराबाद नायाब हो गई। नामवर स्कॉलर जनाब तसद्दुक हुसैन ताज ने भी पहली मरतबा इकबाल के मजामीन पर मुश्तमल किताब शाया की। इकबालियात में भी कई अवलीन और अहम किताबों का सहरा हैदराबाद के सर है। नामवर जबान अंग्रेजी की शायर वो बुलबुल हिंद सरोजनी नायडू से भी इकबाल के मुखलिसाना मरासिम थे। सरोजनी नायडू इकबाल की याद में मुनक़िदा महफिलों में बड़े शौक़ के साथ शिरकत किया करती थी। आपको मालूम है सरोजनी नायडू यूपी की पहली गवर्नर थी। अल्लामा इकबाल की वफात पर जो ताज़ियती जलसा मुनक़िद हुआ था, इसकी सदारत भी सरोजनी नायडू ने फरमाई इस मौके पर। और ये सरोजनी नायडू को इंग्लिश में उनके जो कलाम है उस पर उनको बुलबुल हिंद कहा जाता है और उनके नज़दीक इकबाल का यह मुकाम था। इस मौके पर इनकी सदारी तकरीर अब दस्तियाब नहीं है। इकबाल और हैदराबाद के रवाबित से मुतालिक कई और ऐसे गोशे हैं जिनकी तहकीक जिन पर तहकीक की ज़रूरत है। अगर माहरीन इकबालियात इस मौजू पर तहकीक काम अंजाम दें तो न सिर्फ इकबाल शनासी में मदद मिलेगी बल्कि हैदराबादी तहजीब को समझने का मौका मिलेगा। इकबाल के तालिब इल्म जानते हैं कि इकबाल का हैदराबाद से गहरा ताल्लुक़ था। वो यहाँ आकर रहना चाहते थे लेकिन नहीं इन्हें ऐसा कोई मुनासिब मौका न मिला कि इस सिलसिले में कहना बेमहल ना होगा कि इस ज़माने में रियासत हैदराबाद ने हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों से बेहतरीन बासलाहियत और ज़हीन शख्सियतों को इकट्ठा कर लिया था। इनमें मौलवी चिराग अली, मोहसिन उल मुल्क, वखारुल मुल्क, उमादुल मुल्क वगैरह शामिल हैं। नामवर शायर हाल ही भी हैदराबाद आए और यहाँ से इनकी बहुत कदरदानी हुई। अल्लामा शिबली नोमानी खासी मुद्दत तक यहाँ रहे। दाग दहलवी जिन्हें फसीहुल मुल्क लखनऊ से नवाजे गए थे बजा तौर पर जहान उस्ताद कहलाए। इनकी ऐसी कदरदानी हुई जो किसी और उर्दू शायर की नहीं हुई। दाग दहलवी इकबाल के इब्तदाई दौर में इनके उस्ताद भी रहे हैं। इकबाल का शुमार उन शायरों में होता है जिन्होंने शायरी को फिक्र की जहत अता की, इसकी जद करके इसकी आबरू रख ली। फिक्र के शायराना इजहार और इसकी असर अंगेजी के अलावा इकबाल ने अपने नसर के ज़रिए भी इस्लामियात के नए गोशों की तरफ मुतवज्जे किया। इस एतबार से इकबाल ने अपने हम असरों के अलावा मुस्तकबिल की नस्लों को भी मुतासिर किया। इनका यह एहसास विरसा एक अहम सरमाया है। बाज़ हलकों में इकबाल से वाबस्तगी को रजत पसंद और फ़िरका परस्त करार दिया गया। इकबाल के कई हरकियाती पयाम को आम करने और इकबालियात को दौर हाजिर के तकाज़ों के मुताबिक पेश करने में महाफिल इकबाल शनासी ने एक अहम रोल अदा किया है। इंशाअल्लाह मुस्तकबिल में भी ये मसाइल जारी रहेगी। इकबाल फहमी को आम करने में बहादुर यार जंग, हसन यार जंग, इकबाल अकेडमी के सैयद खलीलुल्लाह हुसैनी, आलम खुर्मिदी और प्रोफेसर सिराजुद्दीन की बड़ी खिदमात हैं। दौरे आसिफिया के नामवर शख्सियत नवाब बहादुर यार जंग ने बपाबंदी अपनी देवड़ी महकूमा बेगम बाज़ार में कलाम इकबाल को आम फहम बनाने के लिए महाफिल मुनाकिद किया करते थे। इनके अलावा इस खसूस में हसन यार जंग बहादुर और उस्मानिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर यूसुफ हुसैन खान, खलीफा अब्दुल हकीम, डॉक्टर मीर वलीउद्दीन, प्रोफेसर सलाहुद्दीन, गुलाम दस्तगीर रशीद, डॉक्टर रसीउद्दीन सिद्दीकी की भी अजीम खिदमात रही हैं। ये अजीम रसीउद्दीन सिद्दीकी पुलिस एक्शन के बस वाइस चांसलर थे, उस वक्त मैं भी स्टूडेंट था, वो बाद में कराची और दूसरे मकाम के वाइस चांसलर बने। इस मुख्तसर जायजे से ये वाज़ेह हो गया कि इकबाल की ज़िंदगी और अफकार का गहरा और कदीम रिश्ता हैदराबाद से रहा। आज 1000 नशस्तों की तकमील पर जश्न इकबाल का इनेकाद हिंदुस्तान में इकबाल शनासी की तारीख का एक रोशन और यादगार मौका है। मैं इस मौके पर इन तमाम नामवर मुकर्ररीन इकबालियात का तस्करा किए बगैर नहीं रह सकता जिनके ताउन और नुमाया खिदमात की वजह से आज हम ये जश्न मना रहे हैं। इन महाफिल के पहले मुकर्रर मोहम्मद ज़हीरुद्दीन अहमद ने इकबाल और अफकार इकबाल के उनवान पर पहला खिताब किया था।
इसके बाद से मुसलसिल 33 महाफिल की नशस्तों में जनाब ज़हीरुद्दीन ने ही मुख्तलिफ मौजूआत पर खिताब किया, जबकि हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान के मुमताज़ आलम दीन सैयद शाह मिसबाहुद्दीन शकील के अलावा डॉक्टर मुर्तज़ा सिद्दीकी, डॉक्टर करीम रज़ा, डॉक्टर अकील हाशमी, जनाब मसलहुद्दीन सादी, जनाब ज़हीरुद्दीन प्रोफेसर रमन तकी खान, जनाब रिजवानुल खासमी, प्रोफेसर तकी खान, ज़ियाउद्दीन नैयर, डॉक्टर इंजीनियर अब्दुल मनान, जनाब ज़ियाउद्दीन शकैब, जनाब यूसुफ आज़मी, डॉक्टर अब्दुल हलीम इकबाल, सैयद इम्तियाज़ुद्दीन, सैयद हामिद अली, डॉक्टर खलील अंजुम, मौलाना रिजवानुल खासमी, जनाब मोहम्मद इसाख, मौलवी हिमायतुल मुफ़ीद सिद्दीकी, जनाब मुस्तर मजाज, जनाब तैयब अंसारी, प्रोफेसर मोहसिन उस्मानी, जनाब सैयद हामिद अली, जनाब नज़ीरुद्दीन और औसाफ़ अहमद, जनाब सैयद मुखर्रब हुसैनी खामोशी, सैयद शकील अहमद, डॉक्टर एम ए के फातिमी, डॉक्टर खलील रहमान और डॉक्टर फ़ख्र आलम आज़मी, प्रोफेसर ख्वाजा नासिरुद्दीन, डॉक्टर सैयद तकी हसन आबिदी, डॉक्टर रऊफ खैर, प्रोफेसर खालिद सईद, जनाब नईम जावेद, जनाब ई इस्माइल, डॉक्टर मोहम्मद मोहम्मद हिलाल आज़मी, डॉक्टर सैयद तकी आबिदी, प्रोफेसर मजीद बेदार, डॉक्टर लिखाउल अख, मोहम्मद अजमतुल्ला को मुख्तलिफ नवान के तहत मुखातिबत का शर्फ हासिल हुआ है। मैं यहाँ ये वाजे कर देना चाहता हूँ कि अगर इसके किसी का नाम छूट गया है मुखर्रिर का तो उसे वो मुझे माफ़ कर दें। हाय बोल गया हूँ भोपाल। दुनिया भर में हैदराबाद वाहिद शहर है जहाँ महफिल अकबाल शनासी की मुतवातिर 1000 नशस्तों का इंतजाम किया गया है। ये अखबार की रिपोर्टिंग के जरिए इसकी तशरीह होने से मालूम हुआ। इसकी 100वीं नशस्त 4 दिसंबर 1999, 200वीं नशस्त 9 मार्च 2002, 300वीं नशस्त 16 मई 2004, 400वीं नशस्त 12 जुलाई 2006, 5वीं नशस्त 31 अगस्त 2008, 600वीं नशस्त 5 दिसंबर 2010 और कुछ इसमें साल की गलती है, 700वीं नशस्त 26 फरवरी और 800वीं नशस्त 13 अप्रैल और 900वीं नशस्त 12 जुलाई 2017 को मुनाकिद हुई। हाजरीन इकराम, महाफिल अकबाल शनासी से फैज़याब होने वाले सिर्फ मुकामी हजरात ही नहीं, इसको गौर से सुनिए, बल्कि आज सारी दुनिया में वेबसाइट पर लेक्चर्स को रास या फिर अपनी सहूलत से देखा जाता है। और ये वेबसाइट फैज़याम ट्रस्ट के रूह रवां जनाब इफ्तिखार हुसैन साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है, उनसे की जानिब से पेश खिदमत सौगात है, जिसके इजहार तशक्कुर के लिए अल्फाज की कमी का एहसास होता है। आपको एक जानकर मसरत होगी कि इकबाल को चाहने वालों का हर मज़हब, हर तबके से ताल्लुक़ और महफिल में दीगर मजाहब से ताल्लुक़ रखने वाले बिरादरान वतन शरीक होते हैं। यहाँ रुक के मैं बताऊँगा कि हमारे नानक सिंह नश्तर साहब ने शायद ही कोई महफिल मिस की है, कोई इतनी पाबंदी से आते हैं आप। हमने इन महफिलों के ज़रिए ही सही अल्लाह के घर के दरवाजे इसके बंदों के लिए खुले रखे हैं। इस बात की खुशी है कि आज मसाजिद में दीगर मजाहब के बिरादरान वतन को मदू करने की रिवायत शुरू की गई है। हमें खुशी है कि इसका आगाज़ 22 साल पहले मस्जिद आलिया में हो चुका है। मुझे खुशी है कि आपने इस महफिल के इनेकाद में शिरकत फरमाकर न सिर्फ महाफिल अकबाल शनासी के इनेकाद में बपाबंदी खिदमत अंजाम देने वालों की हिम्मत अफजाई की, बल्कि इस जश्न को एक तारीखी जहत अता की। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मोहब्बत और इल्तफात के साथ मेरे माजूरात को समाप्त फरमाया। आप सब हजरात, खातीन हजरात और मजलिस से सवाल के तहदिल शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं उर्दू हॉल के इंतज़ामिया खुसन अब्दुलरहीम खान साहब और उनके अमले के ताउन का भी मशकूर हूँ। मीडिया जमहूरियत का चौथा स्तून है, मीडिया के बगैर हर काम अधूरा समझा जाता है। ये हमारी खुशनसीबी है कि गुज़िश्ता 22 साल के दौरान मीडिया का हमें भरपूर ताउन हासिल रहा है। महफिल अकबाल शनासी के लेक्चर्स को उन्होंने अहमियत के साथ पेश किया। मैं इन तमाम सहाफ़ती इदारों और जो उर्दू, अंग्रेज़ी और तेलुगू से ताल्लुक़ रखते हैं, इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने पिछले
چند دنوں سے جشن اقبال کے انعقاد کی نمایاں تشہیر کی ہے. یہ بہت بہت شکر آپ سب کو سلامت رکھے. ان محفلوں کا سلسلہ جاری ہے, اللہ کرے کہ نئی نسل اقبال شناسی کی روشنی سے خود شناس ہو جائے. اس کے ختم کرنے سے پہلے ایک شعر, کیونکہ اقبال کے بارے میں کہوں اور اقبال کا کوئی شعر نہ رہے. بعد میں خیال آیا جب خودبرست اقبالیہ لکھ دیا میں تو کسی نہ کسی شعر پہ وہ ختم ہونا چاہیے یا آغاز میں ہونا چاہیے. اور یہاں جو حضرات بیٹھے ہیں سمجھدار لوگ ہیں, ان کے لیے اقبال کی ایک نصیحت. اپنے من میں ڈوب کر پا جا چراغ زندگی. اقبال مشورہ دے رہے ہیں آپ سب کو, اپنے من میں ڈوب کر پا جا چراغ زندگی. اپنا تو اگر اپنا نہ بنتا نہ بن میرا تو بن, سوری تو اگر میرا نہ بنتا نہ بن اپنا تو بن. تو اس شعر پہ میں یہ استقبال یہ کا ختم کرتا ہوں. اقبال شناسی کی وہ تفصیل جناب غلام یزدانی صاحب نے یہاں چھاپی ہے, اور یقیناً یہ محفل کے بعد آپ چاہیں تو اسے حاصل کر سکتے ہیں. حضرات محترم, ایک بات میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ شاید تکلف کر گئے غلام یزدانی صاحب, مگر مجھے اس بات پر فخر حاصل ہے کہ جہاں اس وقت موجود آل انڈیا ریڈیو ہے وہاں ایک زمانے میں راک لینڈ گیسٹ ہاؤس ہوا کرتا تھا اور علامہ اقبال اس میں ٹھہرے تھے. وہ گیسٹ ہاؤس اسمبلی کے سامنے راک لینڈ گیسٹ ہاؤس, اسی گیسٹ ہاؤس میں محمد علی جناح بھی ٹھہرے تھے, علامہ اقبال بھی ٹھہرے تھے. کچھ عرصہ اس کے اندر جو ہے داغ بھی رہے. بعد میں داغ کو پرانے شہر میں مہاراجا کشور پرساد نے جب اپنی دیوڑی کے قریب میں جگہ دے دی تو وہاں چلے گئے تھے. لیکن علامہ اقبال جو دو مرتبہ آئے, دونوں مرتبہ انہوں نے اس راک لینڈ گیسٹ ہاؤس میں قیام کیا تھا. حضرات محترم, میں جس شخصیت سے اب درخواست کرنے جا رہا ہوں, یہ وہ شخصیت ہے کہ جس نے اپنی تقاریر کے ذریعے, اپنے اظہار خیال کے ذریعے, یقین مانیے گا کہ مختلف موضوعات پہ گفتگو ضرور کی ہے, لیکن جس سچائی کے ساتھ, جس صفائی کے ساتھ انہوں نے علامہ اقبال پر بات کی ہے, علامہ اقبال کے مختلف موضوعات کو اس طرح سے موضوع سخن بنایا ہے, وہ شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے. اور وہ شخصیت ہے عالی جناب پروفیسر خواجہ ناصر الدین صاحب کی, وہ شخصیت کی جو ایک بہت اچھے ماہر تعلیم بھی ہیں, ایک بہت اچھے ماہر انتظامیہ بھی ہیں, جنہوں نے ہندوستان اور ہندوستان سے باہر علامہ اقبال کی محفلوں کو مخاطب بھی کیا ہے اور آج ہماری اس محفل میں موجود ہیں. میں ان سے درخواست کروں گا پروفیسر خواجہ ناصر الدین صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. پروفیسر خواجہ ناصر الدین صاحب.